ओ ओ ओह माशाल्लाह माशाल्लाह। ओह क्यूट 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 क्यूट। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं आया हूँ कुरैत शहर, सऊदी अरब के एक शहर है कुरैत। यहाँ पे मेरा एक दोस्त है, उसने बहुत ही प्यारा सा जो है ना वो एक परिंदों के रहने के लिए घर बनाया हुआ। तो आपको उस घर की सैर करवाते हैं और साथ में परिंदे भी दिखाते हैं। देखें माशाल्लाह, देखें जी इसके अंदर प्यारे प्यारे से अंडे हैं इनके। ये जनाब इनके माँ बाप हैं इन अंडों के। माशाल्लाह माशाल्लाह, देखें जी बहुत ही प्यारा जो है ना इन्होंने बनाया हुआ है। देखें ये देखें ये कितने प्यारे प्यारे परिंदे हैं। ये देखें माशाल्लाह। मैं कम हाँ। ओहो माशाल्लाह, ये देखें जी बच्चा बच्चा, हाँ कितना प्यारा बच्चा है जी। ज़बरदस्त ज़बरदस्त, हाँ शो क्यूट ना। ओहो, तो यहाँ पे भी देखें जनाब ये हीर रांझा बैठे हैं जनाब अपनी कहानियाँ सुनाने के लिए। चेक करें जनाब, माशाल्लाह माशाल्लाह। हसन भाई यहाँ पे कुछ दिखाना चाह रहे हैं। ओ माशाल्लाह, देखें जनाब वो बच्चा बैठा हुआ है, ये साथ में उनकी अम्मी अब्बा बैठे हैं, हमें देख रहे हैं घूर घूर के। आहा हा, सो क्यूट, माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त। ये देखें जनाब ये पिंजरा है, इसके अंदर से ये सुराख बनाया हुआ है, यहाँ पे जाके ये लोग अंडे देना शुरू करते हैं। ये देख, ओ वाओ सो क्यूट। ओए ओए ओ ओ वो काटियां भी करता है, वाह भाई वाह माशाल्लाह। ये देखें जी हसन भाई क्या दिखाना चाह रहे हैं जी। ओ क्यूट सा बच्चा, चेक करें जनाब, जबरदस्त जबरदस्त। देखा कितना प्यारा बच्चा है जी इन्होंने दिया हुआ है माशाल्लाह, बहुत प्यारा है। इस भाई, ये अरबिक भाई है, यहाँ पे कुरैत में इनका घर है। ये माशाल्लाह इस भाई का जो है ना सारी मेहनत की हुई है। देखें जनाब यहाँ पे क्या है। ओह माशाल्लाह माशाल्लाह, ये जनाब अंदर बैठे हुए हैं इनके माँ बाप भी। चेक करें जनाब अंडे, ज़बरदस्त माशाल्लाह पानी का। और ये देखें इस डब्बे में भी शायद है कुछ, हाँ अंडे ही अंडे, हाँ ज़बरदस्त। चार चार अंडे देते हैं। 4 एग, वन पीस 4 एग, हाँ 4 5 6, हाँ इनसाइड 4 5 6, हाँ। यहाँ पे कह रहे हैं कि ये 4 से 5 6 जो हैं वो भी बच्चे हैं इसके अंदर, लेकिन अभी फ़िलहाल नज़र नहीं आएगा। खैर ये देखें ये अंडे कुछ हैं ख़राब हो गए गर्मी की वजह से, बाकी माहौल बहुत ही प्यारा। ये देखें जनाब, हाँ ओह क्यूट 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 क्यूट। एग, हाँ एग मौजूद, ज़बरदस्त। ये जनाब ये वाला तोता था, चेक करें जनाब माशाल्लाह, बहुत प्यारे प्यारे तोते इन्होंने रखे हुए हैं। चेक करें जनाब, ओह माशाल्लाह। म्याऊ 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 मिठू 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 मिठू, कितना प्यारे हैं जी माशाल्लाह, ज़बरदस्त। हाँ हो, ये खुले हैं, टोटली आज़ाद फिर रहे हैं। आहा माशाल्लाह माशाल्लाह, क्विच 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 क्विच, आहा चेक करो जी ना। तुम्हें क्या है, क्या मसला है। आओ आओ आओ, ज़बरदस्त। अब यहाँ पे आ जाएं जनाब बच्चे देखने के लिए। तो बच्चे देखें जनाब कितने प्यारे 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 बच्चे हैं। आहा हा माशाल्लाह, आहो वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, ज़बरदस्त। ये इनके जनाब घोंसले बने हुए हैं, ज़बरदस्त जनाब, बहुत अच्छा इन्होंने माहौल बनाया हुआ है। अब मैं आपको ये केज जो है बाहर से दिखाता हूँ, ये बाहर से इनका केज कैसे बना हुआ है। ये देखें अभी इंजॉय कर रहे हैं 5 5 6 6 बच्चे। आहा
टू मच। हसन भाई वेल डन, टू मच गुड। और ये जाली लगी हुई है, बाहर उन्होंने खजूर के पत्ते लगाए हुए हैं, ठीक है। ये यहाँ पे इसका छोटा सा गेट है, यहाँ से अंदर इंटर हो जाते हैं, ठीक है। ये इसका बाहर का सीन है, देखें जनाब। ये तकरीबन जो है 10 बाय 10 का है। इन्होंने घर बनाया हुआ परिंदों के लिए। ये देखें, ये सर्दी गर्मी से बचाने के लिए इन्होंने खजूर के पत्ते लगाए हुए बाहर वाली साइड पे। अंदर का व्यू भी आप देख चुके हैं, माशाल्लाह बहुत कमाल किस्म का इन्होंने बनाया हुआ। अब ये देखें, यहाँ पर भी उन्होंने एक केज बनाया हुआ है। इस केज में भी परिंदे इसी तरह ही हैं, माशाल्लाह टू मच गुड। हाँ, छोटे छोटे परिंदे, छोटे छोटे, माशाल्लाह माशाल्लाह। यहाँ पे भी इन्होंने तोते रखे हुए हैं। किधर गए? हाँ, वो दूसरे केज में ये वाला पैरट भी रखे हुए हैं, देखें जनाब, चेक, माशाल्लाह। और ये बहुत ही खूबसूरत इन्होंने घर बनाया हुआ है। बेल लगे हुए हैं, हर किस्म के पौधे लगे हुए हैं, खजूर और अंगूरों की बेल भी लगी हुई हैं। ये ऊपर को भी जा रही हैं, ज़बरदस्त। ये देखें, छोटी सी खजूर है, इसके ऊपर भी खजूरें लग रही हैं, ज़बरदस्त, माशाल्लाह।